Hello dear students, welcome back to the second session of our 5th standard English literature chapter number 8, The March to Dandi. Today in this session we will try to explain and learn all the question answers with all the exercises with textual grammar exercises. In the first session, we have already completed the explanation of textbook, chapter explanation, that is called content explanation. Okay, all about the march to Dandi, that we also learn how it is happened. Okay, means how the historical event took place in the history, who led it, what happened after that historical moment, and yes, different aspects of this march to Dandi. What are the reasons, what are the, we can say, factors, okay, led to that march to Dandi, to the successful historical event of our Indian freedom struggle. Now, after the explanation of chapter, we are going to start the explanation of exercises, textbook exercises, starting with the first comprehension A. Question answers. Yes, we have completed all these things. March means, we can say, slow and steady footsteps. Okay, that is called march. And march to Dandi means the name of the village, that Sisor village, that Dandi, at located at the south of Gujarat. So who led that march? Yes, our father of the nation. Who is that? Yes, Mahatma Gandhi. Okay, lead that march, and he can say motivated all the supporters and all the citizens and all the people, okay, who came across with them. And at last, okay, under 1 month of that starting point to the end point, under 1 month, okay, they completed all that 384 kilometers, and he successfully broke the salt law at Dandi Sisor. This was all about our historical event that took place in the Dandi place. Now, talking about the question answers regarding the chapter explanation. Yes, starting with the A, comprehension A, answer in short. I have bifurcated all the questions in two categories, short answers and a long answer, okay, as you know very well. Starting with the short answer questions. Before starting the question answers and everything, let me clarify one thing, that you have to write question answers, and that is called worksheet, with your keywords, or we can say new words, in your notebook, and all other exercises regarding that, grammar exercises, vocabulary, pronunciation, punctuation exercises, all that remaining exercises you have to write in the textbook itself. Okay, starting with that first one, answer in short. First question is, what made Gandhi very angry? Why? Gandhi became very angry because the British had taken control of salt factories all over India. He was also angry that the just demands he had made to Lord Irwin had been refused. पहली बात तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जो सारी सॉल्ट की फैक्ट्री थी उसके ऊपर कंट्रोल कर लिया था, और दूसरा कि उन्होंने जो डिमांड्स थी महात्मा गांधी के साथ, बहुत सारे लोगों की जो डिमांड्स थी, जिन्होंने एक लेटर में उन्होंने लिख के, उन्हें किसे लिखा था, लॉर्ड इरविन को, जो वहाँ के वाइस रॉयस थे, तो उन्होंने सारी जो डिमांड्स थी वो रिफ्यूज़ कर दी, मतलब कि नकार दी थी, उसकी वजह से उन्हें ज़्यादा गुस्सा आया था. यस, नंबर टू, व्हाट वॉज गांधीज प्लान. ओके, आफ्टर दी, वी कैन से, रिजेक्शन ऑफ ऑल दिस डिमांड्स बाय लॉर्ड इरविन, नाउ गांधीजी मेड अ प्लान, एंड ही ऑल्सो अनाउंस दैट प्लान टूवर्ड्स दैट वाइस रॉय ऑल्सो. गांधीज प्लान वॉज टू वॉक फ्रॉम साबरमती आश्रम इन अहमदाबाद टू डांडी, 384 kilometers अवे फ्रॉम साबरमती आश्रम टू डांडी. द डिस्टेंस बिटवीन दिस टू प्लेसेस इज 384 kilometers. Gandhi planned to pick up the salt and show the world that Indians could make their own salt and sell it too. इससे वो दिखाना चाहते थे पूरे दुनिया को, with British government, that they
could make their salt on salt and they can also sell it. वो बना भी सकते हैं और वो अपना जो salt है वो बेच भी सकते हैं, क्योंकि ये जो उन्होंने मार्च का जो डिसीजन लिया था मार्च टू डांडी वो इसलिए था क्योंकि गवर्नमेंट ने उसके हम कहेंगे कि पूरे इंडियन के सिटीजन्स के ऊपर सॉल्ट लॉ को इम्पोज किया था विथ फ्यू टैक्सेस. ओके, तो हम अपना जो सॉल्ट है वो बना नहीं सकते हैं और जो फैक्ट्री बना रही थी उनके ऊपर उन्होंने टैक्स हैवी टैक्स उन्होंने इम्पोज कर दिए थे. मतलब कि जो हमारा सॉल्ट था वो जो बहुत ही चीप था, बहुत ही सस्ता मिल रहा था, उसे एक्सपेंसिव बना दिया. और ये सारी जो कमाई थी वो कौन ले रहा था? यस, ब्रिटिश गवर्नमेंट. सो दैट इज़ द अनफेयर रूल्स एंड रेगुलेशंस टुवर्ड्स द इंडियन पीपल फ्रॉम ब्रिटिश गवर्नमेंट. सो यस, दैट वॉज द गांधीज प्लान. क्वेश्चन नंबर 3, व्हाट डिड द ब्रिटिश गवर्नमेंट डू व्हेन पीपल ब्रोक द सॉल्ट लॉ? द ब्रिटिश गवर्नमेंट रिएक्टेड विद फोर्स. ऑल द लीडर्स वेर अरेस्टेड एंड ऑल द सॉल्ट पॉन्ड्स दैट वेर फाउंड वेर डिस्ट्रॉयड. उन्होंने भी इसके सामने बहुत हम कहेंगे कि रिएक्शंस फोर्स के साथ फोर्सफुली किया था. जितने भी लीडर्स थे जो वहाँ पे पाए गए और मतलब कि जिन्होंने सपोर्ट किया था उन सबको दूसरे सिटीजन्स के साथ उन्होंने अरेस्ट कर लिया. और जितने भी सॉल्ट पॉन्ड्स मतलब कि जहाँ पे हम सॉल्ट है वो बनाते हैं नेचुरली रेक्टेंगुलर फील्ड जैसे बनाते हैं बॉर्डर्स के साथ, तो उन सबको तोड़ दिया. ओके, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश ऑफिसर्स ने. सो यस, this is the these three are questions which we have to write in short. Now little bit long question answers, starting with the first one. How was the reaction of the British different from the Indian reaction to the marchers? जब marchers निकले थे तो British government का क्या reaction था और हम कहेंगे कि जो Indian people थे, citizens थे, उनका क्या reaction था marchers की तरफ? The British government did not believe people would be able to walk so far and did not try to stop the marchers. जो मार्च करते हैं मतलब जो चलते हैं ग्रुप्स में उन्हें मार्चर्स कहते हैं. तो पहले तो उन्हें लगा कि ये हम कहेंगे कि जोक कर रहे हैं कि कुछ ऐसे चलने नहीं वाले हैं, इतना लॉन्ग जर्नी है वो कभी नहीं कंप्लीट कर पाएंगे. They treated it as a joke. उन्हें तो ये पहले जोक ही लगा था. But the Indians greeted the marchers with excitement. Children kept a lookout for the marchers. Villagers welcomed them and gave them food and shelter. Everyone was excited about the outcome of the march. लेकिन जो इंडियन विलेजर्स थे उन्होंने हर जगह पे जहाँ पे भी ये मार्चर्स आते थे उनके रूट में, ओके, जो विलेजेस और जो टाउन्स आते थे वह हर जगह पे उनका वेलकम हुआ, उनकी ग्रीटिंग्स हुई, उनका हम कहेंगे कि फ्लावर गार्लैंड्स के साथ और हम कहेंगे स्ट्रीमर्स के साथ उनके स्ट्रीट्स में स्वागत हुआ, उन्हें खाना मिला, उन्हें रेस्ट करने के लिए सेटल दिया. और बहुत सारी जगह पे उन्होंने, जैसे हमने आगे वीडियो में सबसे पहले देखा कि 22 प्लेसेस पे उन्होंने अलग अलग रात गुजारी थी, ओके, इन डिफरेंट विलेजेस एंड टाउन्स. सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन, दिस वाज द डिफरेंस बिटवीन द ब्रिटिश रिएक्शन एंड द इंडियन रिएक्शन टुवर्ड्स द मार्चर्स. सेकेंड लॉन्ग आंसर इज व्हाट हैपन ऑन 6 अप्रैल 1930. यस, दैट वॉज द बिग डे. On 6 April, Gandhi walked to the Arabian Sea, bent down and picked up a lump of salty mud. Lump of salty mud का मतलब होता है कि जो सी वाटर के साथ जो सॉल्ट के क्रिस्टल्स होते हैं वो उसके साथ मिक्स होते हैं तो उसको लंप कहते हैं. ओके, सॉल्ट किसी की इरेगुलर शेप में होता है वो जो क्रिस्टल्स थे वो, तो उन्होंने उसे पिकअप किए अपने फिस्ट में बेंट आउट होके मतलब झुक के. ब्रेकिंग द सॉल्ट लो, उन्होंने सॉल्ट बनाया भी, उसे बॉयल करके, यस, वही जो लंप था और मतलब जो पानी था सी वाटर उसे बॉयल करके उसमें से जो सॉल्ट बनाया उससे उन्होंने सॉल्ट लो को ब्रेक किया. एवरीवन चीयर्ड एंड शाउटेड लाउडली. गांधी देन बॉयल द सी वाटर टू गेट सॉल्ट एंड आस्क हिज सपोर्टर्स टू डू द सेम. उन्होंने सॉल्ट बना के सॉल्ट लो को ब्रेक किया और फिर बाकी सारे सपोर्टर्स को और आगे जाके पूरे हम कहेंगे कि इंडिया में ऐसी तरीके के जो सॉल्ट के जो लॉ थे वो ब्रोक होने लगे. ओके, वन बाय वन. सो स्टूडेंट्स, दिस आर दी लॉन्ग आंसर्स, दिस टू लॉन्ग आंसर्स एंड थ्री शॉर्ट आंसर्स. दिस फाइव क्वेश्चन आंसर्स आर द, ओके, दे आर द सेम क्वेश्चन आंसर्स विच आर देयर इन दी टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज ए कॉम्प्रिहेंशन ए, बट आई हैव बाइफर्केटेड बोथ दीज, ओके, ऑल द फाइव क्वेश्चन इन दिस टू कैटेगरीज, शॉर्ट आंसर्स एंड लॉन्ग आंसर्स. सो नॉट अ सिंगल क्वेश्चन इज मिस्ड आउट ओवर हियर फ्रॉम द टेक्स्ट बुक. यस, गोइंग फॉरवर्ड
to B exercise in which you have to complete the sentence after something is written previously. Complete the sentences in your own words. ओके ये आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं, इसके मल्टीपल आंसर्स पॉसिबल हैं, बट आई हैव रिटन द बेस्ट सुटेबल आंसर्स. फर्स्ट वन, अकॉर्डिंग टू द सॉल्ट लॉ इंडियंस वेर नो लॉन्गर अलाउड टू मेक देयर ऑन सॉल्ट. यस, इसको अलग अलग तरीके से भी आप लिख सकते हैं. नंबर टू, इट वॉज अनफेयर बिकॉज दे हैड ऑल्सो इम्पोज अ टैक्स ऑन इंडियन सॉल्ट. ओके, ये भी एक अनफेयर रूल था. नंबर थ्री, गांधी चूज टू मार्च टू डांडी बिकॉज लॉर्ड इरविन हैड रिफ्यूज्ड हिज डिमांड्स. यस, उन्होंने डांडी मार्च के लिए इसलिए रास्ता अपनाया क्योंकि उनके जो डिमांड्स थी पहले वाइस रॉयस लॉर्ड इरविन ने सारी रिफ्यूज कर दी थी, दैट्स वाई. फोर्थ वन, आफ्टर गांधी ब्रोक द सॉल्ट लॉ ही टोल्ड हिज सपोर्टर्स टू डू द सेम. उन्होंने अपने सपोर्टर्स को भी ऐसे ही करने को कहा जैसे उन्होंने अपना जो सॉल्ट बना के जो सॉल्ट लॉ को ब्रोक किया था उसके बाद. फिफ्थ वन, अकॉर्डिंग टू द गांधी इरविन पैक्ट मीन्स एग्रीमेंट इंडियंस कुड मेक देयर ऑन सॉल्ट. बहुत सारे डिमांड्स थी, उसमें से एक डिमांड ये भी थी जिसके लिए ये मार्च हुआ था, मार्च टू डांडी हुआ था, जिसे हम डांडी मार्च के लिए भी फेमस नाम से जाने जाते हैं, डांडी मार्च. तो उसमें उनकी जो आफ्टर हम कहेंगे कि विद इन वन ईयर, एक ईयर के अंदर अंदर उन्होंने ये गांधी इरविन पैक्ट किया, जो वाइस रॉय इरविन थे और हमारे गांधी के बीच में जो पैक्ट हुआ, अग्रीमेंट हुआ, उसमें एक ये था कि अब इंडियंस भी अपने खुद का सॉल्ट बनाएंगे और वो बेचेंगे भी. ओके, सो यस, फॉर व्हाट रीज़न दैट हिस्टोरिकल इवेंट टुक प्लेस बिकॉज ऑफ दैट वन. ओके, दे गॉट सक्सेसफुल. ओके, जो था उनका जो मेन एजेंडा था, एम था, वो सक्सेसफुल रह गया. यस, दिस इज ऑल अबाउट एक्सरसाइज बी. ये जो सेंटेंसेस है, हाफ सेंटेंसेस, बिकॉज और उसके बाद के, वो आप अपने अलग तरीके से स्टोरी को समझ के बाद लिख सकते हैं. लेकिन यहाँ पे आफ्टर गांधी ब्रोक द सॉल्ट लॉ हम ये भी लिख सकते हैं कि यस दैट मूवमेंट ऑल्सो टुक प्लेस इन द डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया, ये भी कह सकते हैं. ओके, सो डिफरेंट डिफरेंट आंसर्स आर देयर, पॉसिबल हैं मल्टीपल आंसर्स. नाउ गोइंग फॉरवर्ड टू नेक्स्ट एक्सरसाइज एंड दैट इज अवर टेक्सचुअल ग्रामर एक्सरसाइज. For that, first of all, I have to make you learn a different file. From that, we are going to start the same topic which is mentioned and discussed over here. The topic discussed in the textual grammar exercises is present perfect continuous tense. In both the exercises, okay, we have to learn how to use the present perfect continuous tense and why we are using different words and verb forms in present perfect continuous tense according to its explanation and rules regulations with general pattern. Dear students, if you remember, okay, I have already completed the tenses, English tenses in English grammar, okay, in which three tenses of present tense in the first terminal as a part of first terminal syllabus and four new chapters which are going to be the part of second term or second terminal syllabus are of that past tense and future tense. Here this is the present perfect continuous tense. Jo teen tenses humne aage learn kar diya, already we have learned all these three tenses about the present tense. They are simple present tense, present continuous tense and present perfect tense. Now in the same category the fourth tense is present perfect continuous tense. तो एक हिसाब से देखा जाए तो present tense के सारे tenses हमने learn कर लिए हैं fifth standard में ही. Okay, मैंने आपको तब भी कहा था explanation के वक्त कि आगे जाके हमें different जगह पे ये tenses आएंगे ही. So let's start the present perfect tense. First its usage. It is used to describe an event that started in the past but is still happening in the present. एक इसका रीजन ये है कि पास्ट में जो इवेंट स्टार्ट हुई है, एक्टिविटी या एक्शन, वो अभी तक चल रही है, तो वो यूज करने के लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस यूज करते हैं. दैट इवेंट इन द प्रेजेंट कैन बी समथिंग दैट इज टेकिंग प्लेस एट दिस मोमेंट. ओके, द सेम काइंड ऑफ द सेम इंसिडेंट एंड एक्शन दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. नाउ इट्स जर्नल फॉर्म, जिसे हम सेंटेंस फॉर्म भी कहते हैं. Please remember the sentence form, or we can say the general form of this tense, present perfect continuous tense, is subject plus has or
हैव। अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो वहाँ पे हैज आएगा, एच ए एस, और बाकी सारी जगह पे मतलब फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, फर्स्ट पर्सन प्लूरल, सेकंड पर्सन सिंगुलर, सेकंड पर्सन प्लूरल एंड थर्ड पर्सन प्लूरल में हर जगह पे हैव आएगा प्लस बीन, टू बी का जो हम कहेंगे कि बीन आता है, बी डबल ई एन बीन, प्लस वर्ब का बेस फॉर्म वी वन जिसे कहते हैं प्लस आई एन जी, और इन दोनों को साथ में अगर बोला जाए तो इसे कहते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल, जिसे हम वी फोर या वी फाइव के नाम से भी जानते हैं। ओके, आई एन जी वाला फॉर्म जिसे कहते हैं, जिसे कहते हैं वर्ब प्लस आई एन जी मीन्स प्रेजेंट पार्टिसिपल। सो आई विल रिपीट द सेम जनरल सेंटेंस पैटर्न अगेन, सब्जेक्ट प्लस हैज अब्लिक हैव, आइदर हैज विल कम और हैव विल कम, हैज विल कम एट ऑल दिस थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट्स एंड हैव विल कम इन ऑल अदर सब्जेक्ट्स एक्सेप्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर, थर्ड पर्सन सिंगुलर के अलावा बाकी सारे सब्जेक्ट में हैव आता है, प्लस टू बी का फॉर्म का बीन और प्लस वर्ब प्लस आई एन जी यूज होता है, बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब वी वन प्लस आई एन जी फॉर्म। हियर वी हैव एग्जाम्पल्स, ही शी इट, दिस ऑल आर सिंगुलर सब्जेक्ट्स, सो हैज इज यूज हैज प्लस बीन प्लस वर्ब प्लस आई एन जी। ओके, ही हैज बीन डांसिंग, अगर छोटा सा एग्जाम्पल मैं लेना चाहूँ तो ही हैज बीन डांसिंग, सी हैज बीन ओके सिंगिंग। अब लास्ट है, सिंस है, ये सारे दूसरे जो वर्ड्स हैं वो यहाँ पे यूज़ करने पड़ेंगे हमें डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन के लिए। ओके, बट दिस इज द बेसिक जनरल पैटर्न ऑफ दिस टेंस। देन फॉर ऑल अदर प्लूरल सब्जेक्ट्स, आई वी यू दे, ऑल प्लूरल सब्जेक्ट्स यूज हैव प्लस बीन प्लस वर्ब प्लस आई एन जी। सो वी कैन यूज दे हैव बीन डांसिंग, दे हैव बीन क्वारलिंग सिंस मॉर्निंग। ओके, हम ये बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं। ओके, सो यस, दिस इज ऑल अबाउट द जनरल पैटर्न ऑफ दिस प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। वी हैव फ्यू रूल्स टू यूज दिस टेंस इन डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन। रूल नंबर वन, द प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस इज यूज टू शो दैट समथिंग स्टार्टेड इन द पास्ट एंड हैज कंटिन्यूड अप अंटिल नाउ। मतलब कि कोई एक्शन इवेंट पास्ट में स्टार्ट हुई है और वो अब तक चल रही है। यस, आई एम रिपीटिंग, अंटिल नाउ का मतलब कि अब तक वो चल रही है, कंटिन्यू है। फॉर एग्जाम्पल्स, इफ अ सेंटेंस कंटेन्स एनी ऑफ दिस वर्ड्स लाइक फॉर 10 मिनट्स, फॉर 3 वीक्स एंड सिंस संडे, देन इट कैन बी यूज विद द प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। ओके, आई हैव डिस्कस सेम थिंग ओके 2 मिनट्स एगो, वी हैव टू यूज फ्यू वर्ड्स फॉर एंड सिंस। ओके, ऑल द डे ऑल्सो there these are examples are, we have been working hard for the examination for 3 months, it has been raining heavily since the last night। matlab ki iska explanation hindi mein karu, it has been raining heavily since the last night, matlab kal raat se। okay, barish abhi bhi chal rahi hai lekin kal raat se start hui hai, bahut hi heavy barish pad rahi hai abhi tak। ओके, माई फादर हैज़ बीन सर्विस इन द आर्मी फॉर 5 years। ओके, हैज़ बीन सर्विसिंग हियर, ओके देर इज अ मिस्टेक इन द स्पेलिंग, सर्विसिंग विल कम। ओके, माई फादर हैज़ बीन सर्विसिंग इन द आर्मी फॉर 5 years। देन द मैसन्स हैव बीन बिल्डिंग दिस हाउस फॉर 2 months, आई हैव बीन वेटिंग फॉर द गेस्ट सिंस मॉर्निंग। ओके, दिस आर द एग्जाम्पल्स वैन an action or event started in the near past and still continued at the present moment, so we can use this present continuous perfect tense in this condition। condition number 2 or we can say rule number 2, without the duration we can use this tense which has a more general meaning of lately or recently to emphasize the meaning। koi time duration ke bina bhi hum present perfect continuous tense use kar sakte hain, और दूसरे यूजेस भी हम आगे जाके पढ़ेंगे टेक्सचुअल एक्सरसाइज में भी। फॉर एग्जाम्पल, रिसेंटली आई हैव बीन फीलिंग रियली टायर्ड, मतलब नज़दीकी फ्यूचर हम कहेंगे पास्ट में कि मुझे बहुत ही थकान महसूस हो रही होती है। देन सी हैज़ बीन वॉचिंग टू मच टेलीविजन लेटली, देर रात तक वो बहुत ही टेलीविजन देखती रहती है। हैव यू बीन एक्सरसाइजिंग लेटली, क्या आप देर तक एक्सरसाइज करते रहते हैं। ओके, हियर आर यू नॉट हैव, याद रखना जो हैव है मतलब
हम जो यूज़ करेंगे टू बी के फॉर्म में उसमें हैव या हैज आता है, तो यहाँ पे सेकंड पर्सन है इसलिए हैव आएगा। मैरी हैज बीन फीलिंग अ लिटल डिप्रेस्ड, ओके मैरी है वो हम कहेंगे कि थोड़ा डिप्रेस फील करती रहती है, हैज बीन फीलिंग अ लिटल डिप्रेस। यहाँ पे आगे आप दूसरा भी वर्ड्स लिखते हैं सिंस लास्ट फ्यू डेज, सिंस फ्यू मंथ्स, ओके नो प्रॉब्लम। फ्यू की वर्ड्स दैट वी हैव टू रिमेंबर दैट सिंस फॉर रिसेंटली एंड लेटली, दिस फोर वर्ड्स विल कम इन द सेंटेंस एंड दैट वी हैव टू आइडेंटिफाई द स्टेंस इज इन यस प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में। अगर ये सारे वर्ड्स यूज करने हैं तो हमें जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का जो आगे सेंटेंस पैटर्न है वो यूज करना पड़ेगा, और हम उसे आइडेंटिफाई भी इजिली कर सकते हैं कि दैट टेंस इज प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। सो स्टूडेंट्स, दिस इज दी वी कैन से वन ऑफ द सिंपलेस्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। ओके नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट द एक्सप्लेनेशन इन द टेक्स्ट बुक एक्सरसाइजेस विद द एक्सप्लेनेशन। Coming back to the textual exercise with the grammar exercises, read these sentences. The British government has been taking over Indian salt factories. The marchers have been working for almost a month. इस दोनों different different sentences में एक action जो past में हो गई और हम कहेंगे कि वो अभी तक future में मतलब कि present time में जब बोलते हुए present time में चल रही है, या तो फिर हम कहेंगे कि रिसेंट पास्ट में वो कंप्लीट हुए, रिसेंट पास्ट में, ओके दैट वी हैव टू यूज दिस प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। हैज प्लस बीन प्लस वी वन प्लस आई एन जी फॉर्म, ओके एंड हैव प्लस बीन प्लस व प्लस आई एन जी फॉर्म। हैज तब आता है जब सेंटेंस थर्ड पर्सन सिंगुलर हो, एंड हैव इज यूज्ड विद ऑल अदर पर्सन्स इन सिंगुलर एंड प्लूरल फॉर्म्स एक्सेप्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर। ओके आई हैव, यू हैव, We have, you have, he, she, it has, and they have. Clear? These are all the first person, second person, third person singular forms and plural forms. Going forward to the explanation part. Yes. The words in the color are in the present perfect continuous tense. जो words हैं वो जो blue color में हैं वो present perfect continuous tense में हैं. It takes the has oblique have प्लस बीन प्लस बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब दैट इज कॉल्ड वी वन फॉर्म प्लस आई एन जी फॉर्म। इन दोनों का अगर साथ में बोला जाए तो उसे कहते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। नाउ वी हैव टू सी एंड वी हैव टू लर्न द यूसेज ऑफ सिंपल प्रेजेंट सॉरी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। फर्स्ट वन इट्स यूसेज, डिस्क्राइब एन एक्टिविटी दैट स्टॉप्ड रिसेंटली, जो अभी अभी हम कहेंगे कि कंप्लीट हुई कोई एक्टिविटी कोई एक्शन। Why are you sweating so much? Have you been running? Okay, have you been running? क्या आप दौड़ के आ रहे हैं इसलिए आपको sweating हो रही है, मतलब जो हम कह के थकान और जो sweat हो रही है। Second, that describes an activity that is still going on, used with for, since, all day and so on. कुछ words को add करके हम ये कहेंगे कि जो actions, activity past में start हुई है वो अभी present तक चल रही है, okay, continue है। They have been watching television since 7 o'clock. They are still watching it. The action is not complete. Yes, please remember. Okay. Since है, for है, all day है, ये सारे words use करके और बहुत सारे दूसरे words use करके हम present perfect continuous tense use कर सकते हैं। Third different we can say condition describes actions that are repeated over a period of time. अलग अलग हम कहेंगे कि टाइम पीरियड में वो रिपीट होती है एक्शन, वो यूज़ करने के लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस यूज़ करते हैं। एग्जांपल इज यस वी हैव बीन ईटिंग ब्रेकफास्ट एट दिस रेस्टोरेंट एवरी संडे, मतलब हर संडे को आप यहाँ पे ही ब्रेकफास्ट करते रहते हैं, ओके करते रहते हो, ओके यू हैव बीन वी हैव बीन ईटिंग ब्रेकफास्ट एट दिस रेस्टोरेंट एवरी संडे। So this is a kind of situation where the actions are repeated over a period of time. Okay, you have been visiting your grandfather. Okay, after a month, ये भी आप लिख सकते हैं. Okay, so there are different examples according to that one. So dear students, please remember to use the present perfect continuous tense in different situations. We have to use first of all subject plus have or has plus been. टू बी के फॉर्म का बीन प्लस वी वन फॉर्म बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस आई एन जी फॉर्म।
Is it clear for the present perfect continuous tense? Now, dear students, let's start the explanation of grammar textual exercises, in which we have two exercises A and B. Both are of the same tense, the present perfect continuous tense. Starting with A, complete these sentences with the correct forms of the verbs in brackets. Yes, जो ब्रैकेट में वर्ब्स के फॉर्म्स दिए उनके करेक्ट फॉर्म हमें प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के लिए यूज करके हमें लिखने हैं. फर्स्ट वन इज डन फॉर अस. मोहित हैज बीन प्लेइंग ऑल डे एंड इज टायर्ड नाउ. तो यहाँ पे सब्जेक्ट पे हमें ज़्यादा डिपेंड करना है कि यहाँ पे हैव आएगा या हैज. बाकी में बीन और वर्ब प्लस एनजी वो कॉमन रहता है. हियर आई इज अ फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, सो आई हैव बीन लिसनिंग. लिसन विल बिकम लिसनिंग. I have been listening to this song all morning. ये आपकी repeated action की बात हो रही है. Third one, doctors. Okay, third person plural form. Doctors. So doctors have been working. Okay, doctors have been working on a cure for cancer for years. Okay, सालों से जो action start हुई है अभी तक complete नहीं हुई कि इसके ऊपर research करके उसका जो cure ढूंढना है वो अभी ढूंढा नहीं गया है. ओके, तो अभी भी वो प्रोसेस चल रही है. सो डॉक्टर्स आर थर्ड पर्सन प्लूरल फॉर्म, दैट्स व्हाई हैव बीन वर्किंग. नीतूस कजिन, थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट. नीतूस कजिन हैज बीन विजिटिंग. विजिट विल कन्वर्ट इनटू विजिटिंग. नीतूस कजिन हैज बीन विजिटिंग हर रेगुलरली सिंस मार्च. मार्च से नीतू की बहन उसे हम कहेंगे कि रेगुलरली उसे हर बार उसे विजिट करती ही रहती है. ओके, हैज बीन विजिटिंग बिकॉज नीतूस कजिन इज थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट, दैट्स व्हाई. गोइंग फॉर फिफ्थ वन, हैव यू बीन स्लीपिंग ऑल डे. हम यहाँ पे आर यू नहीं पूछ सकते. ओके, प्लीज रिमेंबर इस वाले ब्लैंक्स में आप कन्फ्यूज हो जाएंगे. यू विल गेट कन्फ्यूज ओके ऑन दिस सच काइंड ऑफ ब्लैंक्स. But here we are talking about present perfect continuous tense. That why we have to use have, not are as to be's form. हमें to be के form का have use करना है, not are. So have you been sleeping all day? बाकी सारे students को ऐसा लगेगा कि are you been sleeping all day? Not are, have you? Okay, because अगर इसे हम question की जैसे हम कहेंगे कि informative sentence में बना देंगे तो you have been sleeping all the day. Okay, तो ये sentence उसका ही बनता है. You have been sleeping all the day. Okay, so yes, this is exercise A. Now going forward to exercise B, choose the correct tense forms to complete these sentences. Here you have given two choices, two options, in which you have to select any one perfect or correct tense forms that will match the present perfect continuous tense usage. Here I have highlighted the answers, so you can get answers easily. You can see the answers easily. First one is done for us. I have been cleaning my room from morning and I want a break. आप जो एक एक्टिविटी कर रहे हैं अपने रूम को क्लीन करने की वो सुबह से कर रहे हैं, मॉर्निंग से, और अब आप अभी जब आप बोलते हैं मान लो कि वो दोपहर हुई है, इवनिंग हुई है, तब आप उसे ब्रेक लेना चाहते हैं उस एक्टिविटी से, एक्शन में से. सेकेंड वन, नाउ फादर हैज बीन चॉपिंग. ओके, प्लीज रिमेंबर हैज, फादर इज थर्ड पर्सन सिंगुलर, दैट्स व्हाई हैज. फादर हैज बीन चॉपिंग वेजिटेबल्स फॉर एन आवर बट ही हैज चॉप्ड ओनली 5 carrots टिल नाउ. सुबह से हम कहेंगे कि और हम कहेंगे कि पूरे एक आवर से वो चॉपिंग कर रहे हैं लेकिन अब तक उन्होंने सिर्फ 5 carrots ही चॉप किए हैं, वो दूसरे सेंटेंस में आता है. ओके, बट के बाद से, लेकिन पहले सेंटेंस में क्या आएगा, हैज बीन चॉपिंग. ओके, एंड हैज चॉप्ड इज अ टोटली डिफरेंट वन. ओके, कितना कर दिया है वो बात अलग है. थर्ड वन, ओके, नॉट आर यू, एज आई टोल्ड यू, हैव यू बीन कफिंग ऑल नाइट. हैव यू बीन कफिंग ऑल नाइट, कि आपको पूरी रात खांसी हो रही थी. ओके, कम आई विल टेक यू टू द डॉक्टर. यस, कम आई विल टेक यू टू द डॉक्टर. ओके, ऑब्जेक्ट्स आर देन, ओके, डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स यू कैन एड ऑन दैट वन. Number 4, the children have been doing their projects since last week. Yes, the children have been doing, please remember,
हैव बिकॉज चिल्ड्रन इज अ थर्ड पर्सन प्लूरल फॉर्म नॉट सिंगुलर. ओके चाइल्ड है उसका सिंगुलर फॉर्म और चिल्ड्रन होता है प्लूरल फॉर्म. द चिल्ड्रन हैव बीन डूइंग देयर प्रोजेक्ट सिंस लास्ट वीक. नंबर फिफ्थ भरत और भरत वी कैन से हैज बीन ड्रिंकिंग कोल्ड वाटर फॉर मैनी डेज. भरत हैज बीन ड्रिंकिंग कोल्ड वाटर फॉर मैनी डेज. ही मे फॉल सिक. वो बीमार हो सकता है, वो बहुत दिनों से ठंडा पानी पी रहा है. नाउ स्टूडेंट्स दीज आर दी आंसर्स एंड दीज आंसर्स आर वेरी इजी बिकॉज द ऑप्शन दैट यू गेट इन ईच एंड एवरी सेंटेंस इज वेरी टोटली डिफरेंट फ्रॉम दैट वी कैन से कंसर्न आंसर. जो कंसर्न आंसर है उससे बहुत ही डिफरेंट है. ओके आई मे आस्क दिस काइंड ऑफ क्वेश्चंस ओके इन एग्जाम्स बट द टेंस ओके द टेंस विच इज ऑलरेडी डिस्कस हियर दैट इज द प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस इज नॉट इज द पार्ट ऑफ अवर इंग्लिश ग्रामर सिलेबस. ओके सो यू हैव टू जस्ट लर्न एंड रिमेंबर एवरीथिंग अबाउट इट. ओके इट विल हेल्प इन द सेकेंड टर्मिनल सिलेबस दिस टेंस. ओके प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस. सो आई होप स्टूडेंट यू लर्न एंड अंडरस्टैंड ऑल दिस थिंग्स एंड ऑल द यूसेज एंड रूल्स रेगुलेशंस अबाउट द प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस एंड इट्स जनरल सेंटेंस पैटर्न. नाउ गोइंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट एक्सरसाइज दैट इज वोकैबुलरी. हियर वी हैव टू ऑब्जर्व सम वर्ड्स दैट मूव इज अ वर्ब. यस मूव मतलब हिलना एक जगह से दूसरी जाना. प्लस एम ई एन टी मेंट तो एक वर्ड है एक्स्ट्रा जिसे हम कहते हैं सफिक्स ऐड किया तो वो बन गया मूवमेंट तो वो नाउन बन गया. ओके नेक्स्ट वर्ड इज एक्सपेंस एक नाउन है मतलब कि खर्चा. उसके पास आई वी ई सफिक्स ऐड हुआ तो बन गया एक्सपेंसिव तो वो हो गया एडजेक्टिव. सो डियर स्टूडेंट्स प्लीज रिमेंबर नाउ जब भी हम वर्ब के साथ सफिक्स ऐड करते हैं पीछे तो वो नाउन बन जाता है और जब नाउन के साथ हम सफिक्स ऐड करते हैं तो वो एडजेक्टिव्स बन जाते हैं. क्लियर. नाउ देर आर डिफरेंट सफिक्सेस दैट वी आर गोइंग टू ऐड इन डिफरेंट वर्ड्स. द वर्ड्स मेंट एंड आई वी ई आर कॉल्ड सफिक्सेस. अ सफिक्स इज अ ग्रुप ऑफ लेटर्स दैट इज एडेड टू द एंड ऑफ अ वर्ड टू फॉर्म अनदर वर्ड. ओके आई हैव टोल्ड आई थिंक मोर देन 10 टाइम्स. ओके हर बार हमें सफिक्सेस का जब भी एग्जाम्पल आता है तब भी आपको मैं ये कहूंगा व्हाट इज सफिक्स. सफिक्सेस चेंज द मीनिंग ऑफ वर्ड्स. यस एब्सोल्युटली हमने आगे वाले चैप्टर में भी देखा था कि जो सफिक्सेस हैं वो कुछ वर्ड्स के जो मीनिंग है वो टोटली और प्रीफिक्सेस भी. यस प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस दोनों चेंज करते हैं लेकिन जो प्रीफिक्स हम ऐड करते हैं तब उसका एग्जैक्ट ऑपोजिट मीनिंग होता है इररेगुलर रेगुलर ऑनेस्ट डिसऑनेस्ट. ओके इफ यू रिमेंबर इन दैट चैप्टर. नाउ इन दिस वन वी हैव टू मीन्स वी हैव अ एक्सरसाइज ऑन दैट सफिक्सेस. नाउ हियर वन टेबल इज गिवन एंड दे आस्क अस टू स्टडी दिस टेबल. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल लर्न दिस हाफ टेबल. मीन्स हियर ऑल दिस वर्ड्स आर वर्ब्स. वर्ब प्लस सफिक्सेस मेक द नाउन्स फॉर्मिंग नाउन्स. फॉर्मिंग का मतलब कि बनाना नाउन्स बनाना. एन ई डबल एस सफिक्स टी आई ओ एन और एस आई ओ एन सफिक्स ई एन सी ई एन ए एन सी ई सफिक्सेस एम ई एन टी सफिक्सेस. यहाँ पे सफिक्सेस के टाइटल भी दिए कि विच सफिक्सेस आर एडेड टू डिफरेंट वर्ड्स. हैप्पी प्लस नेस हैप्पीनेस इज अ नाउन. नाउ सैड प्लस नेस सैडनेस. सेलिब्रेट प्लस टी आई ओ एन सेलिब्रेशन नाउन. कन्फ्यूज प्लस एस आई ओ एन कन्फ्यूजन इज नाउन. डिफरेंट प्लस ई एन सी ई डिफरेंस इज अ नाउन. अपियर प्लस ए एन सी अपीरियंस ओके इट इज ऑल्सो नाउन. आर्ग्यू प्लस मेंट आर्ग्यूमेंट. एन्जॉय प्लस मेंट एन्जॉयमेंट. सो डियर स्टूडेंट्स हैप्पी सैड सेलिब्रेट कन्फ्यूज दिस ऑल आर वर्ब्स एंड वेन वी एड डिफरेंट सफिक्सेस विद दैट वर्ब दे फॉर्म द नाउन्स. क्लियर. सो वेन वी एड सफिक्सेस टू द वर्ब्स डिफरेंट सफिक्सेस टू द डिफरेंट वर्ब्स ओके दे आर गोइंग टू फॉर्म डिफरेंट नाउन्स. आफ्टर दैट वी आर गोइंग टू लर्न डिफरेंट नाउन्स when added by different suffixes okay going to form different adjectives. जब भी noun के साथ कोई suffixes add होते हैं तब हम कहेंगे कि वो adjectives बनाते हैं. beauty pain power harm differ please
full, red. These all are nouns and all are added by different suffixes. F-U-L, L-E-S-S, less, E-N-T, A-N-T, and, I-E-S, is. Okay, let's see. Beauty plus full, beautiful. Pain plus full, painful. Power plus less, powerless. Harm plus less, harmless. Differ plus ENT, different. Please plus ENT, pleasant. Full plus ISH, foolish. Red plus ISH, reddish. So, noun में से हम adjectives बना सकते हैं जब उनके साथ different suffixes add होते हैं तब. Clear? Now the exercise of vocabulary is depend on the such rule regulation. Complete these sentences with the correct forms of the words in brackets. First one is done for us. Add become addition, subtract become subtraction, multiply become multiplication, and divide become division. Okay, so addition, subtraction, multiplication, and division, these all are nouns. Okay, उनके बाद जब verbs थे, verb के पीछे जब हमने ये हम कहेंगे suffixes add किया तो वो सारे nouns बन गए. Starting with the second one. The doctor has said that the treatment will cost rupees 10,000. Treat के पीछे आ जाता है M-E-N-T तो treatment. Okay. Treat वो है verb है जिसे हम कहना कि कुछ करना सहाय करना मदद करना कुछ ना कुछ प्रोसेस करना उसे कहते हैं treat और उसके ऊपर आ जाता है treatment. Okay. Specially ये जो term है वो connected है doctors के लिए जो treatment करते हैं उन्हें कहते हैं. Ritik has got admission in the city's best college. Admit उसके आगे आ जाता है SION. ओके टी वॉमिट हो जाता है और SI हम कहेंगे डबल SION एड होता है दैट इज एडमिशन. ओके एडमिट बिकम एडमिशन. द टिकट लेस पैसेंजर्स वेयर फाइन रुपीज 100 बाई द बस कंडक्टर. नाउ टिकट इज अ नाउन और जब उसके पीछे एल ई डबल एस लग जाता है तो बन जाता है यस एडजेक्टिव टिकट लेस. ओके सो यस वेरी गुड. नंबर फिफ्थ. I watched a classical dance performance last evening. अब perform है वो एक verb है और जब हम उसके पीछे suffix लगाते हैं ANC तब वो बन जाता है yes noun. Okay. So I watched a classical dance performance last evening. Next one, sixth one. None of these children is obedient. Okay, obey. And when we add ENT, okay, it will become that, okay, adjective, obedient. So, number six, one, none of these children is obedient. Yes. After the completion of vocabulary exercise, we are going to start the next exercise called punctuation exercise. Dear students, in English language and English grammar, punctuation is a big factor. Comma, half comma, inverted comma, question marks, full stop, all these things are part of punctuation. ये सब punctuation के हम कहेंगे part हैं. क्योंकि punctuation कहाँ रखना है, कैसे रखना है, that is also very very important. Punctuation में से एक part हम लेंगे, मतलब एक जो topic है, वो है comma है. A comma separates a word or words from the rest of the sentence and shows a short pause. Comma, वो हम कहेंगे कि जो word और word से उन्हें बाकी के sentence के और दूसरे word से वो अलग करता है, separate करता है और एक छोटा सा pause. हम कहेंगे कि जब speaking skill आती है तब एक half and second का pause कौन create करता है? Comma. Sentence में भी जब लिखते हैं तब हमें comma को दिखाना पड़ता है when it is necessary. Starting with the first one. Yes, let us look at four of the most common uses of comma. Comma के जो चार most common uses हैं वो हम देखते हैं one by one. Starting with the first one. First, separates the words yes, oblique no, oblique please, oblique thank you from the rest of the sentence. If in the sentence yes, no, please and thank you words are used, we have to make it pause or we have to make a or we have to end add a comma in the sentence. For example, yes, comma, we should. Now, how to pronounce that one? Yes, we should. So, I have to take a half second pause to speak the different words and sentence. Could you get me a glass of water, please? Okay, so here I am going to make a kind of, we can say, request only.
जब रिक्वेस्ट बोलते तो प्लीज के आगे आता है, प्लीज के पीछे नहीं। और लास्ट में जो सेंटेंस है प्लीज इसलिए पीछे, प्लीज के आगे हम कहेंगे, प्लीज के पीछे हम कॉमा नहीं यूज करेंगे क्योंकि ये लास्ट में आया है। इसलिए प्लीज को आगे भी हम आगे, मतलब ये वर्ड को आगे भी लगा के हम बोल सकते हैं, सेंटेंस बना सकते हैं। प्लीज कुड यू गिव मी, कुड यू गेट मी अ ग्लास ऑफ वाटर, ओके, बोथ आर राइट। नंबर टू, सेपरेट द वर्ड्स इन अ लिस्ट, देर इज नो कॉमा आफ्टर द लास्ट आइटम और बिफोर द वर्ड एंड। जब किसी सेंटेंस में एंड होता है वर्ड एंड तब, और जब लास्ट कोई भी वर्ड होता है उसके आगे कॉमा आता नहीं है, लेकिन वो डिफरेंट डिफरेंट जो लिस्ट होती है उस वर्ड्स को वो सेपरेट करता है। जैसे कि एक साथ आप बहुत सारी दूसरी चीज़ें बोलने चाहिए, पेंसिल, पेन, इरेजर, शार्पनर, तो हर जगह में अगर आपको सेंटेंस में लिखना है तो सबके बीच में आपको कॉमा लगाना पड़ेगा। एग्जाम्पल इज हियर, सी लाइक्स पेंटिंग कॉमा लिसनिंग टू म्यूजिक कॉमा रीडिंग एंड वॉचिंग फिल्म्स। अब रीडिंग के बाद कॉमा नहीं आएगा क्योंकि एंड आ गया, और एंड में वॉचिंग के बाद भी कॉमा नहीं आएगा क्योंकि एंड है और लास्ट वर्ड है एंड के साथ उसने जुड़ा हुआ है क्योंकि वो कंजक्शन है। प्लीज रिमेंबर एंड इज द कंजक्शन। सो हियर सेकंड यूज इज दैट वन, दैट जो लिस्ट देते हैं वर्ड्स में उसमें से उसे सेपरेट करते हैं वर्ड्स को। नंबर थर्ड, सेपरेट्स अ वर्ड और द वर्ड्स यूज टू एड्रेस अ पर्सन। किसी भी पर्सन को जब एड्रेस करते हैं, एड्रेस करना ओके, उसका ध्यान खींचना ओके, उसे हम कहेंगे कि किसी बात, किसी भी चीज़ के बारे में हम उसे अवगत कराएं, उसे कहते हैं एड्रेस करना। तब किसी के बारे में जब उसकी बात हो रही है तब हम उसका नाम मेंशन करें तब उसे एड्रेस करना कहते हैं। तब कॉमा यूज होता है उसके नेम के हम कहेंगे पीछे ओके, और जब लास्ट में वो नेम आता है तो उसके आगे। वी हैव टू एग्जांपल्स, रूपा प्लीज़ गेट मी अ ग्लास ऑफ वाटर। यहाँ पे प्लीज़ के पीछे नहीं आएगा जैसे मैंने पहले कहा था, प्लीज़ के आगे आएगा क्योंकि आगे यहाँ पे नाम भी है ओके। सो रूपा प्लीज़ गेट मी अ ग्लास ऑफ वाटर, यहाँ मैं जनरल बात नहीं कर रहा हूँ, मैं स्पेशली रूपा को मैंशन करके कह रहा हूँ, एड्रेस करके बोल रहा हूँ, दैट्स वाई। नेक्स्ट वन, वॉट डू यू वॉन्ट कमल, अब जो नेम है उसके आगे हम कॉमा लगाएंगे क्योंकि आप एड्रेस कर रहे हैं उनके नेम को ओके। वॉट डू यू वॉन्ट कमल। सो दिस इज द थर्ड यूसेज। नंबर फोर, टू शो अ ब्रेक बिटवीन पार्ट्स ऑफ अ सेंटेंस, टू शो अ ब्रेक बिटवीन पार्ट्स ऑफ अ सेंटेंस मीन्स मधु लिव्स नेक्स्ट डोर टू मी नॉट रेखा ओके। डिफरेंट डिफरेंट जो सेंटेंस के पार्ट्स होते हैं, मतलब उसके मीनिंग्स और जो हम कहेंगे कि उसका जो कॉन्टेक्स्ट है जब चेंज होता है तब हम कॉमा यूज करते हैं, स्पेशली नॉट के आगे भी ज़्यादा यूज होता है, मोस्ट कॉमन उसका है नॉट के आगे यूज होना। सो स्टूडेंट्स, दिस आर दी फोर जनरल यूजेज ऑफ कॉमा इन इंग्लिश ग्रामर, और वी कैन से इन द इंग्लिश सेंटेंसेस। नाउ वी हैव टू डू वन एक्सरसाइज, प्लेस अ कॉमा इन द करेक्ट प्लेसेस इन दिस सेंटेंसेस। हमें सेंटेंस में डिफरेंट डिफरेंट जगह पे, परफेक्ट जगह पे कॉमा को यूज करना है। आई हैव डन इट एंड आई हैव ऑल्सो हाईलाइटेड ऑल द कॉमास फॉर यू। नंबर वन, विशाल नीड्स टू बी पिक्ड अप फ्रॉम द एयरपोर्ट नॉट द रेलवे स्टेशन। यहाँ पे दो सेंटेंस और दो हम आइडिया यहाँ पे कहेंगे कि आए हैं सेंटेंसेस में, तो नॉट के आगे हम यहाँ पे कॉमा यूज करेंगे कि क्योंकि यहाँ पे दो आइडियाज हमने यहाँ पे डिस्कस किए एक ही सेंटेंस में ओके। सेकेंड वन, विल यू हेल्प मी क्लीन द रूम किरण। अब आप किरण को एड्रेस कर रहे हैं, किसी पर्सन को एड्रेस कर रहे हैं, तो उसके आगे हम यहाँ पे कॉमा यूज करेंगे ओके। वी हैव सीन जस्ट फ्यू मिनट्स एगो। नंबर थर्ड, सारा लाइक्स कॉमिक्स नॉट नॉवेल्स, सेम ऑफ फर्स्ट वन ओके। हियर टू डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज एंड इन्फॉर्मेशन गिवन इन द वन सेंटेंस। एक में कहा गया कि उसे कॉमिक्स पसंद है और दूसरे में कि उन्हें नॉवेल पसंद नहीं है, तो यहाँ पे नॉट के आगे हम कहेंगे कि कॉमा आएगा। गोइंग फॉरवर्ड, नंबर फोर, सी बॉट ओनियंस कॉमा टोमेटोस कॉमा पोटैटोस एंड कैरेट्स। जब बहुत सारे लिस्टिंग होती है वर्ड्स, हम कहेंगे कि वर्ड्स की, तो उन्हें सेपरेट करने के लिए कॉमा यूज होते हैं, तो यहाँ पे ओनियंस, टोमेटोस, पोटैटोस, कैरेट्स, चार जो डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स थे उनमें से एंड कंजक्शन से दो पोटैटोस और कैरेट्स के बीच में हम यूज़ करेंगे, तो बाकी ओनियंस, टोमेटोस और पोटैटोस के बीच में कॉमा यूज करना पड़ेगा। सो दैट इज़ वेरी वेरी इजी। नंबर फिफ्थ, थैंक यू
फॉर हेल्पिंग मी कम्प्लीट माई प्रोजेक्ट। थैंक यू आपका एक ग्रीटिंग है और उसके बाद हम कहेंगे कॉमा फॉर हेल्पिंग मी कम्प्लीट माई प्रोजेक्ट। जैसे कि हमने आगे सबसे पहले देखा था प्लीज़ के आगे हम करेंगे ओके, सो दैट इज़ द आफ्टर थैंक यू वर्ड। अगर प्लीज़ सबसे पहले यूज होता तो प्लीज़ के बाद में कॉमा आएगा ओके। सो दिस आर ऑल दी आंसर्स ऑफ एक्सरसाइज ऑफ पंक्चुएशन। सो डियर स्टूडेंट्स, हियर द एक्सप्लेनेशन पार्ट ऑफ द टेक्सचुअल एक्सरसाइज इज ओके कंटेनिंग द क्वेश्चन आंसर्स, सेंटेंस मेकिंग एक्सरसाइजेस, ग्रामर एक्सरसाइजेस, वोकैबुलरी एक्सरसाइजेस एंड पंक्चुएशन एक्सरसाइजेस आर ओवर। आई होप यू अंडरस्टैंड ऑल द एक्सरसाइजेस एंड विल कंप्लीट एंड विल ट्राई टू कंप्लीट ऑल द एक्सरसाइजेस इन योर नोटबुक एंड टेक्स्ट बुक। नाउ दिस इज टाइम टू लीव, वी विल मीट इन द नेक्स्ट सेशन विथ न्यू चैप्टर एंड न्यू सेशन। थैंक यू।